Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. ना किसी से कोई उम्मीद है, ना किसी से कोई वादा है, ना किसी से कोई उम्मीद है, ना किसी से कोई वादा है। पिछले साल भी सिंगल थे और इस साल भी सिंगल रहने का इरादा है। औरों के लिए मेरे पास वक्त ही कहाँ, औरों के लिए मेरे पास वक्त ही कहाँ। मुझे खुद से मोहब्बत जो इतनी ज़्यादा है। पिछले साल भी सिंगल थे और इस साल भी सिंगल रहने का इरादा है।